हेलो बच्चों कैसे हो। बच्चों ये देखो, आज हमारे पास एक पहलवान ट्रैक्टर और बच्चों एक एचएमटी ट्रैक्टर और बच्चों एक फार्म ट्रैक्टर और एक बच्चों मोटे टायर वाला ग्रीन ट्रैक्टर। बच्चों पूरे 4 ट्रैक्टर हैं, मगर बच्चों देखो हमारे पहलवान ट्रैक्टर की छत कोई चोरी करके ले गया और बच्चों एचएमटी ट्रैक्टर की ट्रॉली चोरी हो गई है और बच्चों फार्म ट्रैक्टर की भी ट्रॉली चोरी हो गई है और बच्चों इस ग्रीन वाले ट्रैक्टर की छत चोरी हो गई है। बच्चों इन दोनों की छत चोरी हो गई है और बच्चों इन दोनों की ट्रॉली चोरी हो गई है। तो बच्चों हमें इनकी ट्रॉली और ट्रैक्टर की छत ढूंढने जाना है। और देखो बच्चों, उसके लिए हम पे एक बल्ली ट्रक और बच्चों एक बाहुबली ट्रक है। बच्चों देखो, हमने बाहुबली ट्रक में बल्ली ट्रक को अटैच कर लिया है। बच्चों ये देखो जंजीर की मदद से। चलो बच्चों अपने बाहुबली ट्रक और बल्ली ट्रक को लेकर चलते हैं और बच्चों ट्रैक्टर की ट्रॉली और बच्चों छत को ढूंढ कर लाते हैं। चलो ट्रक गाड़ी आगे चलो। अरे रुको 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 ट्रक गाड़ी। अरे ये देखो बच्चों, यहाँ तो एक गाड़ी पलटी हुई है। बच्चों ये कौन सी गाड़ी है? हमें तो ये ट्रैक्टर लगता है। चलो बच्चों इसे सीधा करते हैं जल्दी से। बच्चों हाँ, ये तो एक ट्रैक्टर है। और देखो बच्चों, इसके जस्ट साइड में एक खड्डा है और उस खड्डे में बच्चों एक बाइक गिरी हुई है, वो भी बच्चों रेड कलर की। चलो बच्चों इसको भी जल्दी से बाहर निकालते हैं। बच्चों देखो ये बाइक कितनी प्यारी है। चलो चलो जल्दी से इसे बाहर निकाल लेते हैं। देखो बच्चों, इसमें तो 4 टायर हैं और हमने इसे साइड में रख दिया है। चलो बच्चों अब आगे चलते हैं। अरे नहीं बच्चों, यहाँ पर भी एक खड्डा है और उस खड्डे में भी एक स्कूटर गिरा हुआ है। चलो बच्चों इस स्कूटर को भी जल्दी से बाहर निकालते हैं। बच्चों इन दोनों बाइक और स्कूटर को किसने यहाँ पर गड्ढे में गिर दिया है। चलो इनको हमने जल्दी से बाहर निकाल दिया और बच्चों देखो इस ट्रैक्टर को भी हमने सीधा कर दिया है। चलो बच्चों जल्दी से ट्रक गाड़ी को लेकर आगे चलते हैं। चलो ट्रक गाड़ी आगे चलो। अरे रुको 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 ट्रक गाड़ी। बच्चों ये देखो, यहाँ पर मिट्टी के ढेर में ये ग्रीन कलर का बच्चों क्या है और बच्चों इधर देखो व्हाइट कलर का। चलो बच्चों इन्हें जल्दी से बाहर निकालते हैं। बच्चों ये तो हमें कोई गाड़ी लगती है, लेकिन बच्चों ये क्या है। चलो मिट्टी को साइड करके इन दोनों को बाहर निकालते हैं। बच्चों सबसे पहले व्हाइट वाले को बाहर निकालते हैं। आखिर बच्चों ये क्या हो सकता है। चलो चलो जल्दी से मिट्टी को कर लेते हैं साइड और बच्चों इसको निकालते हैं बाहर। अरे बच्चों ये तो एक एम्बुलेंस है और इसे यहाँ किसने दबा दिया। देखो बच्चों हमने अपनी एम्बुलेंस को हमने प्यारी एम्बुलेंस को निकाल लिया है बाहर। चलो इसमें बहुत सारी मिट्टी भर गई है। बच्चों इसकी मिट्टी को खाली करते हैं और फिर इसे बाहर साइड में रख देंगे। बच्चों देखो हमने एम्बुलेंस में से सारी मिट्टी को निकाल दिया है। अब बच्चों जल्दी से इसे साइड में रख देते हैं और बच्चों अब दूसरी वाली गाड़ी को भी बाहर निकालते हैं। बच्चों मिट्टी को करेंगे साइड, उस गाड़ी को भी बच्चों बाहर निकालेंगे। देखो बच्चों ये कौन सी गाड़ी है। अरे बच्चों ये तो एक फौजी टैंक है। अरे इसे मिट्टी के अंदर किसने दबा दिया। बच्चों चलो मिट्टी को जल्दी से साफ करके फौजी टैंक को भी साइड में रखते हैं। चलो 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 बच्चों। देखो बच्चों फौजी टैंक पे से भी हमने सारी मिट्टी को हटा दिया है। अब बच्चों इस फौजी टैंक को भी साइड में रख देंगे और बच्चों हमने एम्बुलेंस को भी बाहर निकाल लिया है। चलो बच्चों ट्रक गाड़ी को लेकर आगे चलते हैं। बाय बाय फौजी टैंक, बाय बाय एम्बुलेंस, हमें आगे जाना होगा। चलो ट्रक गाड़ी जल्दी से आगे चलो। अरे रुको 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 ट्रक गाड़ी। बच्चों ये देखो ये क्या है। बच्चों यहाँ तो चारों तरफ लकड़ियाँ लगी हुई हैं और बच्चों ये देखो इसके अंदर तो कोई गाड़ी खड़ी हुई है। अरे बच्चों लगता है ये किसी का घर है, मगर बच्चों ये ट्रक गाड़ी यहाँ से उतरेगी कैसे। चलो बच्चों इस ट्रक गाड़ी की मदद करते हैं। लगता है बच्चों इस ट्रक गाड़ी को यहाँ पर किसी ने रख दिया है। चलो चलो इसे नीचे उतारते हैं। देखो बच्चों ये इस घर के अंदर बंद है। चलो पहले इसको हटाते हैं और बच्चों इसे सकते हैं साइड में और बच्चों अब ट्रक गाड़ी को नीचे उतारेंगे। देखो बच्चों कितना ऊंचा पहाड़ है और उसके ऊपर किसी ने ट्रक गाड़ी को लटका दिया है। चलो इस ट्रक गाड़ी को नीचे उतारते हैं।
आ जाओ प्यारी गाड़ी, तुम्हें नीचे उतारते हैं। देखो बच्चों 6 टायर वाला कितना प्यारा ट्रक है। चलो ट्रक गाड़ी, हमने तुम्हें नीचे उतार दिया है, अब तुम्हें टेंशन लेने की कोई बात नहीं। और बाय बाय, हम चलते हैं आगे। चलो ट्रक गाड़ी आगे चलो। अरे रुको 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 ट्रक गाड़ी। अरे ये देखो बच्चों, यहाँ पर कितना बड़ा खड्डा है और बच्चों उस खड्डे में तो पानी भरा हुआ है। और देखो बच्चों इस गड्ढे के अंदर एक गाड़ी गिरी हुई है। देखो ये गाड़ी तो पलट गई है। बच्चों इसकी मदद करनी पड़ेगी, जल्दी से इसे बाहर निकालते हैं। जो पता नहीं है कौन सी गाड़ी है, बस बच्चों इसका कलर तो रेड है। चलो जल्दी से इसे बाहर निकालते हैं। देखो देखो बच्चों, ये तो एक ट्रैक्टर है, वो भी महिंद्रा ट्रैक्टर। चलो बच्चों इसे साइड में रख देंगे। देखो कितना प्यारा ट्रैक्टर है बच्चों। अब चलते हैं बच्चों आगे। बच्चों इधर देखो, आगे भी एक खड्डा है और उस खड्डे के अंदर भी एक गाड़ी पड़ी हुई है। चलो बच्चों वहां पर चलते हैं। बच्चों देखो ये तो एक फोर्ड ट्रैक्टर है। देखो देखो ये लिखा बच्चों इसके ऊपर। चलो इसे भी जल्दी से बाहर निकालते हैं। देखो बच्चों कितना प्यारा ट्रैक्टर है और इसे हमने बाहर निकाल दिया है बच्चों। इसे हमने साइड में रख दिया है। चलो बच्चों आगे देखते हैं। देखो बच्चों आगे भी एक खड्डा है और उसके अंदर बहुत सारी मिट्टी पड़ी हुई है। और देखो बच्चों मिट्टी के अंदर क्या क्या दबा हुआ है। देखो बच्चों हमें यहाँ पे टायर दिखाई दिए और बच्चों उधर भी कुछ पड़ा हुआ है। और बच्चों इधर देखो, इधर भी कुछ है। चलो बच्चों एक एक करके सभी को बाहर निकालते हैं। बच्चों मिट्टी को करते हैं साइड और इसे निकालते हैं बाहर। आखिर बच्चों ये कौन सी गाड़ी है? अरे बच्चों ये तो कोई ट्रॉली है। अरे नहीं बच्चों, ये तो हमारे HMT ट्रैक्टर की ट्रॉली है जिसे हम ढूंढ रहे थे। चलो बच्चों इसे साइड में रखते हैं। देखो हमारी ट्रॉली मिल गई, ये तो बहुत खुशी की बात है। चलो बच्चों अब दूसरी गाड़ी को बाहर निकालते हैं। आखिर ये क्या दबा हुआ है बच्चों? अरे देखो मेरा भारत महान। बच्चों ये तो हमारे फार्म ट्रैक्टर की ट्रॉली है। चलो इसे भी जल्दी से बाहर निकालते हैं। देखो बच्चों फार्म ट्रैक्टर की ट्रॉली भी मिल गई। अरे बच्चों चोरों ने हमारी ट्रॉलियों को और ट्रैक्टर की छत को यहाँ दबाया है। देखो बच्चों 2 ट्रॉली मिल गई। और देखो बच्चों ये पक्का हमारे पहलवान ट्रैक्टर की छत है। हाँ बच्चों ये देखो, ये तो पहलवान ट्रैक्टर की छत है। इसे भी साइड में रख लेते हैं बच्चों। और बच्चों इधर देखो ये क्या है? बच्चों ये पक्का हमारे ग्रीन वाले ट्रैक्टर की छत है। देखो देखो, हाँ बच्चों ये तो ग्रीन ट्रैक्टर की छत है। बच्चों चोरों ने हमारी ट्रॉली और ट्रैक्टर की छत को यहाँ पर दुका रखा था। बच्चों हमने सभी को निकाल लिया है। चलो बच्चों जल्दी से इन्हें ट्रक गाड़ी के अंदर लोड करते हैं और जल्दी से अपने ट्रैक्टर के पास लेकर चलते हैं। तो सबसे पहले फार्म ट्रैक्टर की ट्रॉली को ट्रक गाड़ी के अंदर लोड करते हैं। बच्चों देखो हमने इसे बल्ले ट्रक के अंदर लोड कर लिया है। बच्चों अब करते हैं देखो ये छोटी वाली छत को। ये देखो ये ग्रीन ट्रैक्टर की छत है। बच्चों इसकी मिट्टी को हटा लेते हैं और अब देखो ये साफ हो गया। चलो बच्चों अब इस छत को बाहुबली ट्रक में लोड कर लेते हैं। देखो बच्चों हमने ग्रीन ट्रैक्टर की छत को बाहुबली ट्रक में लोड कर लिया है। चलो बच्चों अब देखो अपने HMT ट्रैक्टर की ट्रॉली को भी जल्दी से लोड करते हैं। बच्चों इसे बाहुबली ट्रक में नहीं बल्ले ट्रक के अंदर लोड करते हैं क्योंकि बच्चों ये ट्रक की चौड़ाई ज़्यादा है। देखो बच्चों हमने HMT ट्रैक्टर की छत को यहाँ पर लोड कर लिया है। चलो बच्चों अब रह गई हमारे पहलवान ट्रैक्टर की छत। बच्चों इसको करते हैं बाहुबली ट्रक के अंदर लोड। ये देखो बच्चों इसको भी हमने लोड कर लिया है। चलो ट्रक गाड़ी अब जल्दी से आगे चलो। देखो बच्चों हम सभी सामान को लेकर अपने ट्रैक्टर गाड़ी के पास पहुंच गए हैं। देखो बच्चों ये रहे हमारे सभी ट्रैक्टर और बच्चों ये रही ट्रक गाड़ी। चलो बच्चों जल्दी से सभी ट्रॉली को और बच्चों ट्रैक्टर की छत को नीचे उतारते हैं। देखो बच्चों ये है पहलवान ट्रैक्टर की छत, इसे यहाँ पर रख देते हैं। और बच्चों ये देखो ये है ग्रीन वाले ट्रैक्टर की छत। बच्चों इसको यहाँ पर रखेंगे। चलो यहाँ पर रख देते हैं। और बच्चों ये देखो ये है HMT ट्रैक्टर की ट्रॉली, इसे HMT ट्रैक्टर के पीछे लगा देते हैं बच्चों। और बच्चों ये देखो ये है फार्म ट्रैक्टर की ट्रॉली, इसे फार्म ट्रैक्टर के पीछे रख देते हैं बच्चों। अब रह गई है बच्चों हमारी छत, पहलवान ट्रैक्टर की छत, उसमें अटैच करते हैं।
देखो बच्चों, पहलवान ट्रैक्टर की छत हमने उसमें अटैच कर दी है। चलो बच्चों जल्दी से ग्रीन वाली ट्रैक्टर की छत को भी उसमें अटैच करते हैं। तो अब ग्रीन वाली ट्रैक्टर की छत को जल्दी से अटैच करते हैं। बच्चों ये ऐसे करके यहाँ पर इसे लगा देंगे। देखो बच्चों, इसकी छत इसमें अटैच हो गई है। अब देखो ट्रैक्टर कितना बढ़िया लग रहा है बच्चों। चलो बच्चों, अब सभी ट्रैक्टर को देखते हैं एक बार। देखो बच्चों, इसकी छत भी इसमें लग गई, ये ट्रैक्टर भी कंप्लीट हो गया। और बच्चों फार्म ट्रैक्टर की ट्रॉली ये रही, ये ट्रैक्टर भी कंप्लीट हो गया बच्चों। HMT ट्रैक्टर की ट्रॉली बच्चों वो रही, बच्चों ये भी कंप्लीट हो गया। और बच्चों ये देखो, ये पहलवान ट्रैक्टर, इसकी छत भी लग गई है, ये भी कंप्लीट हो गया बच्चों। और हमारा काम भी कंप्लीट हो गया बच्चों। इसी के साथ बच्चों वीडियो हो गई है खत्म और हम चलते हैं अपने घर। बच्चों मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए बच्चों बाय बाय।